सब्सक्राइब कर ओडिया प्ले स्टोर चैनल टी और पाखे बेल आइकन को दबाई दिंतु जहाँद्वारा टेक्नोलोजी रिलेटेड समस्त इनफॉरमेशन जानीपारे सबुठ प्रथम। हाय फ्रेंड्स, आज नुआ एपिसोड को आपको बहुत सारा स्वागत करुच्ची। तो फ्रेंड्स, आज जो नुआ एपिसोड रे देखा जे आम आम रिंगटोन को केमती चेंज कर गोटे बढ़िया सा एप्लिकेशन। फ्रेंड्स, मुझे आपको बर्तमान देखेदेवी पूरा 3D स्टाइल रिंगटोन आपको पूरा नेचुराली लगे और बहुत बढ़िया रिंगटोन एप्लिकेशन टे। फ्रेंड्स, आप थे यूज करूँ आप फोन फोन आसिले लोक मैंने आबाकाबा हो भाई ये की बढ़िया है एप्लिकेशन बहुत बढ़िया रिंगटोन रिंगटोन से कौटू पाइले। तो फ्रेंड्स, मुझे बर्तमान एप्लिकेशन टी आपको ओपन कर देखे दूसरी। तो बहुत सारा ऑप्शन अच्छी एप्लिकेशन रे। फ्रेंड्स, आप देखिपे जे बहुत सारा 3D रिंगटोन अच्छी। फ्रेंड्स, मैंने पूरा नेचुराली फिलिंग हम आपण फोन को एवं ये जो रिंगटोन गुड़ाक आप भेरियस पर्पज सब यूज करेंगे और बहुत बढ़िया सा 3D रिंगटोन आप पाई पूरा नेचुराली। फ्रेंड्स, आपको डेफिनेटली एप्लिकेशन टी भल लगे। तो फ्रेंड्स, देखी नियंतु केते सारा 3D रिंगटोन एटा हरद हो कि आपनकर जंगल हो कि आपनकर रेन हो। फ्रेंड्स, पूरा फुल्ली नेचुराल थे आपको मुझे कहीदे। फ्रेंड्स, थे इनस्टॉल करूँ एप्लिकेशन टी पूरा ओर्थ है। तो फ्रेंड्स, देखी नियंतु तो दुईटा ऑप्शन आसची गोटे जो 3 गार आसची फ्रेंड्स देखी नियंतु बहुत सारा ऑप्शन। आप चाहिए अलार्म रखिपारे रिंगटोन को, आप चाहिए कौन से कंटाक्टर पर्टिकुलर रिंगटोन रखिपारे, आप चाहिए यहाँ कॉमन रिंगटोन रखिपारे। तो बहुत सारा एप्लिकेशन अच्छी एप्लिकेशन टी। फ्रेंड्स, तो बहुत सारा यूज अच्छे ये एप्लिकेशन टी। फ्रेंड्स, तो आपको यहाँ निहाती यूज करवा दरकार बोली मुझे भावुची। तो फ्रेंड्स, निहाती आप एप्लिकेशन टी यूज करूँ एवं आपन तार यूजफुलनेस जानीपारे। तो आपन तो फ्रेंड्स बहुत एप्लिकेशन जे आपको रिंगटोन पाइपे कि आप नेट रू पाइपे, किंतु ये जो एप्लिकेशन टी फ्रेंड्स आपने बहुत सारा फीचर्स मिलूँ सहित पूरा 3D स्टाइल आप रिंगटोन गुड़ाक पाइपर सहित बहुत सारा यूजफुल रिंगटोन आप पाइपुं। तो फ्रेंड्स, एप्लिकेशन टी आपको केमती पाइबा पड़ो कौटी पाइबा पड़ो मुझे सब विषय आपको कहीदेवी। फ्रेंड्स, तो ये एप्लिकेशन टी फ्रेंड्स पाइबा हेल्ले आपको प्ले स्टोर को जीवाक पड़ो। तो फ्रेंड्स, वन्स प्ले स्टोर ओपन कर आप जो सर्च बार आसो आप सर्च बार सर्च करेंगे 3D रिंगटोन। तो फ्रेंड्स, सर्च कर 3D रिंगटोन। तो फ्रेंड्स, निहाती आप एप्लिकेशन टी यूज करूँ एवं आपको एप्लिकेशन टी ओबियसली फ्रेंड्स बहुत भल लगे। तो फ्रेंड्स, मुझे देखी फ्रेंड्स 3D रिंगटोन ये जो एप्लिकेशन टी आसची औरा AURA रिंगटोन्स डेभलपर ये एप्लिकेशन टी। फ्रेंड्स, देखी ये एप्लिकेशन टी मुझे इनस्टॉल करी। तो फ्रेंड्स, बर्तमान मुझे ओपन कर। तो फ्रेंड्स, आशा करुँच आपको वीडियो भल लगी। जब भल लगी चैनल को सब्सक्राइब करने को आदौ भूलिए नहीं।